हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। देखिए हमारी टर्कियाँ। हमने वादा किया था बहुत जल्द टर्की बट लाएंगे। ये आज हम लाए हैं टर्कियाँ। देखिए कितनी प्यारी, कितनी खूबसूरत है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दीजिए। और देखिए टर्कियाँ कितनी खूबसूरत है। उड़ाते पता क्या मुर्गे, काफ़ी मौज में पता क्या आ चुकी है। और ये हमारा कलकत्ता, सभी जानवर हमारे प्यारे प्यारे सभी इकट्ठा हो चुके हैं।